अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम हमज़ा ख़ान है और हम आपको अपने चैनल में खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, आज मैं काम कर रहा था और मेरा जो गेज है वो ख़राब हुआ था। तो आज मैंने नया जो गेज है उसको परचेज़ कर लिया और ये गेज मैंने क्यों परचेज़ किया, ये मुझे क्यों पसंद आया, वो भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बता देता हूँ। यहाँ पर ये आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर हमने इसके अंदर कंप्रेसर को चेंज कर दिया और अभी इसके अंदर हम गैस को चार्ज करेंगे। तो मैंने सोचा कि चलो आज इस गेज की अनबॉक्सिंग भी कर लेता हूँ और आपको रिव्यू भी देता हूँ कि ये जो गेज है ये कैसा गेज है और ये मैंने क्यों परचेज़ किया और इसका इस्तेमाल कैसा है। क्योंकि ये जो नए टेक्नीशियन होते हैं ना, उनको बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन रहती है कि यार इसका इस्तेमाल कैसा है और ये हमने कैसे इस्तेमाल करना है और ये कैसा है। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, हमने ये जो परचेज़ किया ना, ये हमने डबल वाला परचेज़ कर दिया। मतलब इसके अंदर लो प्रेशर गेज भी है और हाई प्रेशर गेज भी है। मतलब हमारा जो एयर कंडीशनर है उसके अंदर भी हम इसके अंदर गैस को चार्ज कर सकते हैं और हमारे जो रेफ्रिजरेटर वगैरह होते हैं उसका भी हम इसमें से गैस चार्ज कर सकते हैं। तो अभी मैं इसे ओपन करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि ये जो गेज है ये कैसा है और इसकी परफॉर्मेंस कैसा है। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, ये हमारे पास गेज है और ये इसी कंपनी का है। मास्टर कूल एक कंपनी है उसका है और ये इसके साथ एक बुक भी दिया हुआ है, नोटबुक। अगर इसको आप पढ़ेंगे तो आपको अच्छी तरीके से और भी आइडिया होगा। तो ये इसके साथ बुक भी कंपनी ने दिया हुआ है। ठीक है दोस्तों, इसको आपने कैसे इस्तेमाल करना है, इसकी परफॉर्मेंस कैसी है और इसका क्या-क्या मकसद है। चूँकि ये जो गेज है ये पहले भी मैंने इस्तेमाल किया हुआ है, तो हमें तो इसके बारे में आइडिया है कि इसका इस तरीका इस्तेमाल कैसा है और ये कैसे इस्तेमाल होता है। तो ये 2 इसके अंदर फ़ेज कंपनी ने दिया हुआ है। अच्छा दोस्तों, इसके साथ 3 हॉर्स पाइप है, ठीक है ना? इसको आप कनेक्शन पाइप भी कह सकते हो और हॉर्स पाइप भी कह सकते हो। इसमें ये जो 2 पाइप्स है दोस्तों, ये इन्वर्टर एसी का है। मतलब ये जो हमारा इन्वर्टर एसी होता है ना, ये उसी का पिन वाले, ठीक है। और इसमें एक जो हॉर्स है, इसमें एक जो पाइप है ये नॉर्मल जो हमारे पुराने एसी होते हैं ना 1/4 के, उसमें लगते हैं। इसमें एक जो पाइप है ये 1/4 वाला है और 2 जो पाइप है ये दोस्तों बड़े वाले हैं, ठीक है। आप इसमें 3 पाइप्स वाले भी ले सकते हो, मतलब उसमें 2-3 टाइप के हैं। मतलब उसमें 1/4 का 2 आता है और एक इन्वर्टर का आता है। तो वो जो आप लेना चाहें तो वो आप ले सकते हो। तो ये मैंने ये ले लिया क्योंकि हमारे ज़्यादातर आपको पता है कि आजकल इन्वर्टर एसी ज़्यादा ही आ रहे हैं, तो जिसकी वजह से हमें ज़्यादातर इन्वर्टर का जो फ़ैन वाल्व होते हैं ना उसमें मतलब उसको लगाने की ज़रूरत नहीं होती है। ये डायरेक्ट जो है ना, जो इन्वर्टर एसी का जो फ़ैन होता है, जो वाल्व होते हैं उसके ऊपर चढ़ जाते हैं। ठीक है दोस्तों? और अगर इसकी क्वालिटी की हम बात करें तो क्वालिटी तो माशाल्लाह काफ़ी अच्छी है और इसका जो प्रेशर है दोस्तों, ये कितना प्रेशर को सपोर्ट करता है, यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, 3000 psi प्रेशर को ये सपोर्ट करता है, ठीक है। मतलब अगर आपका अगर आप 3000 psi प्रेशर दे रहे हो तो तब भी जो है ना ये सपोर्ट करेगा 205 बार। आम देसी ज़ुबान में हम लोग 205 बार कहता है और अगर एयर कंडीशनर के बारे में बात की जाए तो वो रेफ्रिजरेशन के हवाले से, मैकेनिकल के हवाले से तो 3000 पे सही आ जाता है, ठीक है दोस्तों। इसमें ये जो पेन है दोस्तों, ये हमारा मेन फैन लाइन है, ये जो लाइन है ना ये हमारा कंप्रेसर के साथ लगता है, ठीक है दोस्तों। ये हमारा हाई गेज का लाइन है, यहाँ पर हम लोग इन्वर्टर एसी का जो गैस है ना उसको चार्ज कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। ये हमारे एसी का गेज है, मतलब अगर आपका एसी इन्वर्टर है या नॉन इन्वर्टर है
ये उसी का गेज है, ठीक है दोस्तों। और ये जो है ना, ये लो गेज है, ये हमारा रेफ्रिजरेटर वगैरह में इस्तेमाल होता है। ये जो गेज है ये हमारा रेफ्रिजरेटर और कार वगैरह में काम आता है। ये लो प्रेशर गेज है, ठीक है दोस्तों। ये ब्लू वाला लो प्रेशर है और दूसरा रेड वाला हाई है। और ये जो सेंटर वाला लाइन है दोस्तों, यहाँ पर मेन लाइन लगता है हमारा सिलेंडर वाला लाइन, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ से आप लोगों ने अपना जो वाल है उसको बंद कर देने, तो यहाँ पर आपका गैस नहीं आएगा। तो जब यहाँ से आप लोग लाइन लगवाएंगे तो ये जो गैस है ना वो यहाँ से जाएगा, यहाँ से आपने वाल खोल लेने और यहाँ से आउट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर हमारा जो है ना वो आउट लाइन लगता है। और अगर आपने लो इस्तेमाल करना हो तो आपने लो वाला लाइन को खोल लेने और आपने ये हाई वाला बंद कर देने, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ से इस तरह गैस आएगा और यहाँ से जाएगा। मतलब जो आपने इसको यूज़ करना हो, जो वाला आपने यूज़ करना हो, जो गेज आपने यूज़ करना हो उसको आपने खोल लेना है और दूसरा वाला को बंद रहना है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर इसी तरह आपस में ये कनेक्ट होता है, इसी तरह ये भी कनेक्ट होता है, हाई साइड पर भी और लो साइड पर भी, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों यहाँ पर ना मेन लाइन लगती है, मतलब जो भी आपने गैस चार्ज करना हो आप लोगों ने सेंटर में लगवाना है। और ये जो 3 लाइनें हैं इसके साथ कंपनी ने दिया हुआ है ना, इसके साथ ये जो हॉर्स पाइप है ना ये लगता है। यहाँ पर ये लगा दिया और यहाँ पर इस तरह लगता है। ये इसलिए कंपनी ने दिया हुआ है ताकि ये जो पाइप है ना ये नीचे की तरफ ना जाए, क्योंकि सम टाइम इसके अंदर कचरा वगैरह फंस जाता है, इसकी वजह से बाद में वो प्लेयर जो है ना वो चढ़ता नहीं अच्छी तरीके से एसी के ऊपर। यहाँ पर आप देख सकते हो ये कहीं भी कनेक्ट नहीं है, मतलब यहाँ पर हम लोग पाइप को हैंग कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये पाइप वगैरह के लिए ये जो 3 लाइन है ना ये कंपनी ने दिया हुआ है। तो यहाँ से हम लोग अपनी जो पाइप्स हैं ना उसको हैंग कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर कंपनी ने ये इसके अंदर दिया होता है। तो ये गेज मुझे काफ़ी अच्छा लगा इसलिए मैंने इसको परचेज़ कर दिया। और काफ़ी अच्छा गेज मुझे लगा, इस वजह से मैंने इसको परचेज़ कर दिया। मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो इसके बारे में डिटेल से बताऊँगा कि आपने इसी गैस से कैसे जो है ना फ्रिज के अंदर या एसी के अंदर गैस को चार्ज करना है और इसका तरीक़ा इस्तेमाल कैसा है। तो मैं उसके ऊपर भी नेक्स्ट इंशाल्लाह एक वीडियो बनाऊँगा, उसमें मैं आपको सारे डिटेल से समझाऊँगा, ठीक है दोस्तों। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों कि यहाँ तक आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा और मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप समझा दिया। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। यार वीडियो लाज़मी लाइक क्या करें, क्योंकि मैं इतने मुश्किल से आप लोगों के लिए वीडियोज़ बनाता हूँ लेकिन इसके बावजूद भी आप लोग हमारे वीडियोज़ को लाइक नहीं करते हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। और अगर आप लोगों के ज़हन में कोई किस्म का सवाल है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। हमज़ा भाई को दे इजाज़त, दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।